अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो अभी क्या है कि इस वीकेंड पे स्नो स्टॉर्म आया हुआ था और काफ़ी मौसम ख़राब था। और अभी मैं आपको ऑफिस जाते हुए रश दिखा रहा हूँ, सुबह का पीक और का टाइम और रशी रोड्स। और साथ साथ आप साइड पे देख रहे होंगे जो कि स्नो की दीवारें हैं, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मौसम अच्छा था, सोचा साथ साथ आपको भी एंजॉय करवा दें। मौसम अच्छा इस सेंस में था कि धूप निकली हुई है। इस दफ़ा सर्दी बहुत पड़ी है और स्नो भी बहुत पड़ी है, मतलब इतनी ज़्यादा स्नो पड़ी है कि ड्राइवे साफ़ करते हुए आपको कोई जगह ही नहीं मिल रही कि कहाँ पे फेंकें। तो अभी आप देखेंगे रास्ते में जो ऊंची ऊंची दीवारें बनी हुई हैं स्नो की, तो वो इसी वजह से हैं। ये है जी यहाँ का आर्मडेल राउंड अबाउट। और ऑफिस आवर्स में इसको क्रॉस करना भी जो है ना एक चैलेंज है। सारे शहर की ट्रैफिक यहीं पे आके इकट्ठी होती है और अगर आप इसको टाइमली क्रॉस कर लें
तो ठीक है, वरना फिर आप रश में अच्छे खासे फँस जाते हैं। तो अभी जैसे हम निकल रहे हैं, हम थोड़ा-सा अर्ली निकल आए हैं, अदरवाइज़ अच्छा खासा रश हो जाता है यहाँ पे।
मैंने कहा थोड़ा-सा एक्स्ट्रा व्यू दिखाऊँ आपको। ये है डिंगल पार्क, यहाँ पे बड़ा प्यारा व्यू होता है, लेकिन अभी क्योंकि स्नो ये दरख्तों से गिर गई है, अदरवाइज़ बहुत ही ज़बरदस्त व्यू होता है। अभी भी प्यारा लग रहा है, लेकिन उस टाइम पे मज़ीद जो है ना वो खूबसूरत लग रहा होता है। तो ख़ैर अभी भी अच्छा है।